उल्टापुर जंगल और पेड़ों का विद्रोह। उल्टापुर जंगल की सुबह रंगों और जीवन का जादुई उत्सव थी। ऊंचे ऊंचे बड़, पीपल और नीम के पेड़ अपनी हरी छतरी ताने खड़े थे, जैसे जंगल के गर्वीले पहरेदार। उनके नीचे लाल, पीले, नीले फूलों की क्यारियां मुस्कुरा रही थीं, मानो प्रकृति ने रंगों का खजाना बिखेर दिया हो। तालाब में मछलियां इंद्रधनुषी चमक के साथ तैर रही थीं और पक्षियों के मधुर गीत हवा में गूंज रहे थे। मोटू मेंढक अपने कीचड़ स्वर्ग में लोट-पोट कर रहा था। उसका हरा रंग धूप में चमक रहा था, जैसे पन्ना। चीकू गिलहरी पेड़ों पर उछल कूद मचा रही थी, अपनी भूरी पूंछ लहराते हुए। मैडी बंदर सबसे ऊंची डाल पर अपने सुनहरे चश्मों को चमकाते हुए गाना गा रहा था। अरे जंगल है झक्कास वेणु, जंगल है झक्कास। लेकिन अचानक जमीन कांपने लगी। बड़ के पेड़ ने अपनी जड़ें उखाड़ी, डालें गुस्सा में लहराई, जैसे कोई प्राचीन राक्षस जाग उठा हो। पीपल के पत्ते जोर जोर से हिलने लगे और नीम के पेड़ ने शाखाएं इधर उधर हिलाईं, जैसे कि नाच हो रहा हो। जानवरों के घर गिरने लगे, तालाब का पानी छलक गया और पक्षी डर कर उड़ गए। चीकू की पूंछ एक डाल में फंस गई, मोटू का कीचड़ स्वर्ग बिखर गया और मैडी की डाल टूटते टूटते बची। जंगल में अफरा तफरी मच गई और हवा में पेड़ों की सनसनाहट डरावनी लग रही थी। मेरे बच्चों, हमारे पेड़ जो हमें छाया, घर और जीवन देते हैं, आज गुस्से में हैं। हमें इसका कारण ढूंढना होगा और उन्हें शांत करना होगा, वरना उल्टापुर जंगल बिखर जाएगा। एकजुट होकर इस विद्रोह को समझें और जंगल की शांति लौटाएं। बड़ के पेड़ के नीचे आपातकालीन सभा बुलाई गई। हिलते पेड़ों की छाया में जानवर डरे सहमे थे। मोटू मेंढक का पेट भूख से गुरगुरा रहा था और टूटा कीचड़ उसे और चिड़चिड़ा बना रहा था। चीकू अपनी फंसी पूंछ को खींचते हुए गुस्से में थी, उसकी तेजी जैसे रुक गई थी। मैडी हमेशा की तरह टूटी डाल पर लटककर अपने चश्मे को ठीक करते हुए मजाक कर रहा था, जैसे जंगल का हिलना कोई सर्कस हो। अरे बिडू, ये क्या सीन है? पेड़ डांस कर रहे हैं, जंगल रॉकिंग है। मैं तो बोलता हूँ मैडी भाई का सुपर डुपर डांस जोड़ दे, पेड़ थक कर रुक जाएंगे बिडू। कौन मेरे साथ थिरकेगा? मैडी, ये मजाक का वक्त नहीं। मेरी पूंछ फंस गई और तेरा चश्मा भी टूटने वाला है। कुछ कर, वरना मैं तुझे पेड़ पर लटका दूंगी। अरे, मेरा कीचड़ बिखर गया। अगर पेड़ रुके नहीं तो मैं भूखा मर जाऊंगा। मैडी की बातों से सभा में हल्की सी हंसी छा गई, लेकिन पेड़ों का हिलना थम नहीं रहा था। भौरा भाई आसमान में उड़ते हुए सभा में उतरा। उसके पंख हिलते पेड़ों की हवा से थरथरा रहे थे। उसने हांफते हुए खबर दी, रानी माँ, मैंने ऊपर से देखा, पेड़ दक्षिणी जंगल में सबसे ज्यादा हिल रहे हैं। वहां जमीन में एक अजीब हरी चमक दिखी, जैसे कोई जादुई चीज हो। ठीक है, हमें इस चमक के स्रोत को ढूंढना होगा। बिल्लू, अपने यंत्र से पेड़ों के विद्रोह का कारण पता करो। बबलू, भौरा भाई, तुम दक्षिणी जंगल की निगरानी करो। चीकू, मैडी, मोटू, चमक की जांच करो। गोलू डुग्गू, जंगल की रक्षा करो। जंगल में हलचल शुरू हो गई। बिल्लू अपने नन्हे यंत्र को कंधे पर लटकाए दक्षिणी जंगल की ओर दौड़ा। बबलू और भौरा भाई ने ऊंचाई से नजर रखी। चीकू, मैडी और मोटू दक्षिण छोर की ओर भागे, लेकिन रास्ते में उनकी नोक झोंक शुरू हो गई। चीकू ने मैडी को उसकी मस्ती के लिए डांटा। मैडी ने चीकू की पूंछ का मजाक उड़ाया और मोटू बस कीचड़ की शिकायत करता रहा। रास्ते में एक पुराना पत्थर का खंभा दिखा, जिस पर फी के निशान थे, जैसे कोई प्राचीन संदेश हो। चीकू ने खंभे को छुआ और पाया कि उस पर जंगल की आत्मा लिखा था। उसने अनुमान लगाया कि पेड़ों का विद्रोह किसी पुराने जादू से जुड़ा हो सकता है। मैडी, मोटू, ये खंभा कहता है कि दक्षिणी जंगल में जंगल की आत्मा है। शायद पेड़ उसी के गुस्से में हिल रहे हैं। अरे भिड़ू, आत्मा? तो मैडी भाई का डांस आत्मा को शांत करेगा भिड़ू। चल, आत्मा से मिलें। मैडी, आत्मा छोड़, मेरा कीचड़ गया, जल्दी चलो। मैडी की मस्ती ने सबका हौसला बढ़ाया। तीनों ने दक्षिणी जंगल की ओर कदम बढ़ाए, जहां चमक और पेड़ों का हिलना तेज हो रहा था। हवा में पत्तियों की सनसनाहट डरावनी थी। दक्षिण जंगल में चीकू, मैडी और मोटू को एक प्राचीन गुफा दिखी,
जिसके मुहाने पर एक चमकता हरा गोला हवा में तैर रहा था। इस गोले से ठंडी गूंजती हवा निकल रही थी, जो पेड़ों को हिलाने की शक्ति दे रही थी। पेड़ों की जड़ें जमीन से उखड़ रही थीं और उनकी डालें गुस्से में लहरा रही थी, जैसे कोई प्राचीन गीत गा रही हो। गुफा की दीवारों पर पुरानी नक्काशी थी, जो एक जादुई गोले की कहानी बता रही थी। नक्काशी में दिखा कि ये गोला जंगल की आत्मा का हिस्सा था, जो पेड़ों की रक्षा के लिए बनाया गया था। लेकिन किसी अज्ञात शक्ति ने इसे गलत तरीके से सक्रिय कर दिया था। चीकू ने गुफा के कोने में एक चमकता संदूक देखा, जिस पर रंग बिरंगे रत्न जड़े थे। संदूक में एक पुराना पत्र था, जिसमें लिखा था कि गोला पेड़ों को हिलाने के लिए मजबूर कर रहा है, क्योंकि जंगल की शांति भंग हो गई है। पत्र में एक चेतावनी थी कि गोले को केवल एकता और प्रकृति की शक्ति से शांत किया जा सकता है। बिल्लू अपने यंत्र के साथ पहुंचा और जांच शुरू की। बबलू भैया, ये आत्मा संग्राहक है, जादुई यंत्र जो पेड़ों को हिला रहा है। इसका हरा कोर शक्ति दे रहा है। संदूक का पत्र कहता है कि इसे शांत करने के लिए जंगल की शांति लौटानी होगी। इसे बंद करना होगा। बिल्लू, कोई रास्ता बता। मैं एक शांति वापसी यंत्र बना सकता हूँ, जो गोले की ऊर्जा को उलट देगा। लेकिन मुझे गुफा में और नक्शे ढूंढने होंगे और तब तक पेड़ों को रोकना होगा। बिल्लू ने गुफा की दीवारों पर नक्शे खोजे और एक पत्थर का टुकड़ा पाया, जिस पर यंत्र बनाने की विधि थी। वो काम में जुट गया। भौरा भाई ने देखा कि हिलते पेड़ तालाब की ओर बढ़ रहे थे और मछलियां डर कर छिप रही थीं। रानी माँ, पेड़ तालाब की ओर बढ़ रहे हैं, मछलियां डर रही हैं, जल्दी करो। चीकू, मैडी, मोटू ने गुफा के पास डेरा डाला। गोला उनकी ओर बढ़ा। चीकू ने गोले को छुआ, लेकिन एक डाल ने उसे ढकेल दिया। मेरी पूंछ, मैडी, कुछ कर, वरना तुझे पेड़ पर लटका दूंगी। अरे चीकू भाभी, पेड़ मेरे डांस को कॉपी कर रहे हैं। देखा, गोला भाई शांत हो, शांत हो भिड़ू। अरे पेड़ों को थाम थाम थाम, जंगल में लाओ आराम। मैडी, डांस छोड़, मेरा कीचड़ हिल रहा है। अरे कोई तो पेड़ को रोको। मैडी की मस्ती से गोला रुका। चीकू ने लता फेंकी, लेकिन गोले ने उसे हवा में उड़ा दिया। मोटू ने धक्का मारा, पर गोला ऊंचा उड़ गया। चीकू ने मोटू को देखकर हंस दिया। मोटू, तू भूख में भी कीचड़ की बात करता है। चल, गोला पकड़। मैडी ने गाना तेज किया, गोले का ध्यान भटकाया। चीकू ने जाल बुनना शुरू किया। मैडी ने ललकारा, मोटू ने कीचड़ से मजबूत किया, लेकिन पेट गुरगुराने से जाल टूट गया। मोटू, तेरा पेट भूकंप है भाई, फिर से जाल बनाते हैं भिड़ो। चीकू ने संदूक के पत्र को याद किया और जाल को और मजबूत किया। गुफा की ठंडी हवा और पेड़ों की सनसनाहट ने माहौल को और रहस्यमयी बना दिया। डुग्गू मच्छर अपनी सेना के साथ गुफा में उतरा और गोले पर हमले शुरू किए। मच्छरों ने हवा में पंक्तियां बनाकर गोले को तालाब की ओर ढकेला। उनकी भनभनाहट से जंगल गूंज उठा। गोलू, दरियाई घोड़ा, तालाब के पास खड़ा था, जहां उसने शांतिदायक पौधों का रस तैयार किया था, जो गोले की शक्ति को कम कर सकता था। गोलू को याद था कि सूखापुर में ऐसे ही पेड़ों को रस से शांत किया गया था। रस की महक हवा में फैल रही थी और पेड़ों की हलचल धीमी पड़ रही थी। मोटू ने गोले को रोका, पर उसका पेट गुरगुरा रहा था। चीकू लताएं बांध रही थी। मैडी गानों से ध्यान बटा रहा था। पेड़ों की डालें अब धीरे धीरे रुक रही थीं, लेकिन गोला अभी भी चमक रहा था। मेरी सेना, गोले को तालाब की ओर ढकेलो, एकजुट रहो। गोलू, रस तैयार रखो। रस गोले की चमक कम करेगा, इसे मेरे पास लाओ। मेरा कीचड़ हिल रहा है, गोला रोको, नहीं तो मैं डूब जाऊंगा। अरे मोटू, टेंशन मत ले। गोला भाई, शांत हो, वरना डांस में हरा दूंगा वीरू। पेड़ों को थाम थाम थाम, जंगल में लाओ आराम। मैडी, गाना झक्कास है। लता पकड़, गोला खींच। मैडी और चीकू ने गोला तालाब की ओर खींचा। मोटू ने लता छोड़ी, गोला फिर उड़ा।
चीकू ने मोटू को देखकर हंस दिया। डुग्गू की सेना ने गोले को ढकेला। गोलू के रस ने चमक कम की, पर कुछ कण तैर रहे थे। चीकू ने रस मिश्रित जाल बनाया। मैडी ने गाने की ताल तेज की। अरे भिड़ू, गोला मेरे चश्मे को हिलाना चाहता है। गोला भाई चश्मा छोड़, वरना डिस्को में भेज दूंगा। हाँ मैडी, लता खींच, वरना तुझे पेड़ पर बांध दूंगी। ये रस मेरे पेट को ठंडा कर रहा है। गोला कीचड़ में डुबो दो। चीकू ने लता से गोला जकड़ा। मोटू ने खींचा। गोलू के रस ने चमक कम की। मैडी ने कणों का ध्यान भटकाया। चीकू ने जकड़ा। डुग्गू ने बाकी कण ढकेले। गोला कमजोर पड़ गया। चीकू ने पत्र को याद किया और जाल को और मजबूत किया। फिर पेड़ों की हलचल धीमी होने लगी। बिल्लू अपने शांति वापसी यंत्र के साथ पहुंचा। उसने रात रात जागकर गुफा के नक्शों और संदूक के पत्र की मदद से इसे बनाया था। ये यंत्र गोले की ऊर्जा को उलटकर पेड़ों को शांत कर सकता था। बबलू और भौरा भाई ने निगरानी की। बिल्लू ने यंत्र सेट किया और हरी ऊर्जा सोखी जाने लगी। पेड़ों की जड़ें जमीन में वापस जमी। डालें शांत हो गईं। पत्तियां फिर से हरी चमकने लगीं। फूल खिलखिलाए और तालाब की मछलियां खुशी से तैरने लगीं। चीकू की पूंछ फिर से लहराई। मैडी के चश्मे की चमक लौटी और मोटू का कीचड़ फिर से गीला और चमकदार हो गया। जंगल में शांति और रौनक लौट आई। पक्षियों के गीत फिर गूंजे और हवा में फूलों की महक फैल गई। मेरा यंत्र काम कर रहा है। पेड़ शांत हो रहे हैं। बिल्लू, तू सुपरस्टार है। गोला अब सजावट का पत्थर बन गया। गोलू के रस और बिल्लू के यंत्र ने गोला निष्क्रिय किया। गोला एक हरा पत्थर बनकर जमीन पर गिरा। चीकू और मैडी ने आखिरी कण तालाब में ढकेला। जंगल फिर से स्थिर और रंगीन हो गया। मैडी ने डांस शुरू किया। अरे भिड़ो, पेड़ थमे, जंगल बचा। पेड़ थमे, जंगल बचा। भिड़ो, ये जंगल मेरा डांस फ्लोर है। मैडी, तेरा डांस ठीक है, लेकिन बिल्लू और गोलू ने कमाल किया। मैं फूलों की मालाएं सजाऊंगी। मेरा कीचड़ लौटा, अब कीचड़ पार्टी। जंगल में जश्न की धूम मच गई। डुग्गू ने ढोल नगाड़े बजाए। चीकू ने पेड़ों पर रंग बिरंगे फूलों की मालाएं सजाईं, जो हवा में लहराकर जंगल को और खूबसूरत बना रही थीं। मोटू ने कीचड़ में लोट पोट कर एक विशाल कीचड़ फव्वारा बनाया, जिससे चीकू और मैडी भीग गए। चीकू हंस पड़ी। मैडी ने नया गाना शुरू किया। पेड़ों का मेल, एकता का खेल, जंगल की शान हम हैं सुल्तान वीरो। पेड़ों का मेल, एकता का खेल, जंगल की शान हम हैं सुल्तान वीरो। मेरे बच्चों, तुमने साबित किया कि उल्टापुर की एकता हर संकट को हरा सकती है। बिल्लू, तुम्हारा यंत्र शांति लाया। गोलू, तुम्हारे रस ने पेड़ों को थामा। चीकू, तुम्हारी तेजी ने रास्ता दिखाया। और मैडी, तुम्हारी हंसी ने हौसला दिया। अरे रानी माँ, ये मैडी भाई का स्टाइल है। हंसी बांटो, पेड़ थामो वीरो। हमने जंगल बचाया और शांति का रास्ता बनाया। मेरा यंत्र पेड़ों की निगरानी करेगा। मुझे गर्व है मैडी, तेरा गाना सुपरहिट था। तो कीचड़ पार्टी हो जाए। जंगल में उत्सव पूरे जोरों पर था। डुग्गू की सेना ने ढोल नगाड़ों पर नाच शुरू किया और बच्चों ने ताल दी। चीकू ने पेड़ों पर मालाएं सजाईं, जिससे जंगल चमकने लगा। मोटू ने कीचड़ में सबको हंसाया। मैडी ने बच्चों को नया गाना सिखाया। बिल्लू ने एक यंत्र बनाया जो रात में हरी रोशनी बिखेरता था। भौरा भाई ने आसमान से जंगल की शांति निहारी और सूखापुर के जानवरों ने जश्न में हिस्सा लिया। उल्टापुर की शांति और एकता को कोई नहीं हरा सकता। महारानी चींटी ने सभी को हरे पत्थर बांटे, जिस पर उल्टापुर की शांति लिखा था। मैडी ने पत्थर को चश्मे पर रखकर पोज दिया। अरे बिड़ू, ये पत्थर मेरे स्टाइल को चमकाएगा बिड़ू। उल्टापुर शांति से भर गया। गोलू ने सूखापुर के जानवरों का स्वागत किया। एक बूढ़ा कछुआ बोला कि उनके जंगल में भी पेड़ हिले थे, लेकिन एकता ने उन्हें शांत किया।
बच्चे मैडी के गाने पर नाचे, चीकू ने फूलों की बारिश की, बिल्लू का यंत्र रोशनी बिखेरता रहा। उल्टापुर ने हमें प्रकृति के साथ संतुलन का सबक सिखाया। हमारा जंगल सदा सतर्क रहेगा। उत्सव देर रात तक चला। भौरा भाई ने आसमान से शांति निहारी। उल्टापुर की शांति और एकता को कोई नहीं हरा सकता। उल्टापुर का बल उसकी एकता में है। हमारा जंगल विश्वास, सहयोग और हंसी का जंगल है। जंगल जश्न में डूब गया। मैडी ने एक नया गाना गाया। बिड़ू, जंगल तैयार, हर विद्रोह से जीत हमारी बिड़ू। पेड़ों का मेल, एकता का खेल, पेड़ों का मेल, एकता का खेल। उल्टापुर है सुपर कवेल, उल्टापुर है सुपर कवेल, है पेड़ों का मेल, एकता का खेल बिड़ू। चाहे पेड़ों का विद्रोह हो या कोई और संकट, एकता, समझदारी और हंसी की ताकत से सब कुछ शांत किया जा सकता है। सच्चे दोस्त और समझदार नेता के साथ जंगल हर मुश्किल को हंसते हंसते जीत सकता है। उल्टापुर ने सिखाया कि जब दिल में हौसला, होठों पर हंसी और दोस्तों का साथ हो तो प्रकृति भी हमारे साथ गीत गाती है। हर चुनौती को प्यार, सहयोग और शांति से जीता जा सकता है। और उल्टापुर का हर जानवर इस बात का जीता जागता सबूत है। प्रकृति के साथ संतुलन ही हमारी सबसे बड़ी ताकत है।